नील आकाश तले झरणार कुळुकुळु शब्द सांगकू प्राकृतिक सौंदर्य भरा जंगल रे कोइली कंठर कुहू कुहू शब्द पर्यटकों मन मोहि नहीं थाए। एइठिकु थरे आसिले पुणी थरे आसिबाकू इच्छा हुए। छोट पिला किंबा वृद्ध बनितांक सहित आसिले भी केतेबेले समय कटिजिवो जणा पड़िबो नाही। खाली केन्दुझरु नुहे राज्य बाहरु भी एठिकु आसितांती पर्यटक। जुआडे चाहिए भी सबुज बनानी उच्चा उच्चा गछ अंका बंका पहाड़ हाल्का कुहुड़ी सांगकू जलप्रपात पर्यटकों मन मोहि थाए। ये हूँ केन्दुझर सहर ठारू 10 किलोमीटर दूर बड़घागरार दृश्य। बण पहाड़ घेरा सबुज बनानी रे परिपूर्ण बड़घागरा रे डेली सहस्र पर्यटकों भिड़ लगुच। स्थानटी पूर्व अपेक्षा एवं आहुरी सुंदर और आकर्षित लगुवा बेले एठी बणभोजी ପାଇଁ समस्त प्रकार व्यवस्था रही। एठिकु आसिले केतेबेले समय कटिजिवो जणा पड़िबो नाही। बहुत दूर दूरांतरु लोक माने एठिकु छुटी आसीबा सहित बणभोजीर मजा नै थांती। पर्यटकों मन को आकृष्ट करने केन्दुझर जिला प्रशासन नूतन चलापथ सुसज्जित पहाच मनोरमा विश्रामस्थली पिकनिक पिंडी भली निर्माण क्षेत्र में बेस पैसा खर्च कर। आहा केते सुंदर मन कहूची एठी रहीजिबी। जीवन को मन भरी जीवा को डायरी रे कविता करी किंबा कैमेरार गैलेरी रे एही स्मृति को कैप्चर करी रखिबा को इच्छा होउची। जलप्रपातरू पड़ुथुवा जलबिंदु घ घ गर्जन करने सांगकू पानी रे भासुथुवा भासमान पल पर्यटकों मन मोहुची। शीत ऋतु आसिले मनरे खेली जाए अपूर्व आनंद। इच्छा हुए प्रकृति कूल आडे टिके बुली आसंती कि पुणी एमिति सेमिति जगह नुहे जोठी पानी भरा पहाड़ आढ़ुआल सूर्य मुरुकी हसुथुव। मन खोजुथुवा एही भली किछि इच्छा बोध हुए पूरण हुए एही जगार। बण पहाड़ घेरा जंगल रे 66 मीटर ऊपर पड़ुथुवा बड़घागरार जलप्रपात पर्यटकों को बांधि रखे। थरे एठिकु आसिले एही स्थान छाड़ी जीवाकू मन हबो नाही। जलप्रपातर पानी धार को देखिले इच्छा हुए एही जगार मु किछि दिन रही जांती। जलप्रपातर शीर्षरु स्वच्छ जलधार असमतल पत्थर उपरे पड़ी घन गर्जन सहित तार जलबिंदु कुहुड़ीर भ्रम सृष्टि करुछि। सुंदर परिवेश मध्य ये हूँ एक मनोरमा जलप्रपात। जलप्रपातरू विचरित होतुवा ठपा ठपा जलबिंदु को पवन बही आनी पर्यटकों को एक अपसर अनुभव दौछि। दूर दिग्बलय जाए लंबी रही जंगल ऐश्वर्गिक सौंदर्य मध्य पहाड़र वक्ष को चिरी झरी पड़ुथुवा एही जलप्रपातर मनलोभा दृश्य सतरे आममानकर मन को मोहि नहीं थाए। शीत आ प्रकृति एही दुहींक मिलन सते जेमिति क्लांत मन को घड़िए विश्राम नवाकू कहूछि। किए चातक भली चाहि रही प्रकृति को उपभोग करुछि तो किए सेल्फी नहीं प्रकृतिर मनोरमा दृश्य को कैमेरा रे कैद करुछि। आउ किए प्रकृति कोलरे निज प्रेम परिवार सह आगामी भविष्यतर स्वप्न देखुछि। लोक माने तो चाहती नॉर्मल लाइफ रु टिके ब्रेक। कर्ममय जीवन रे डेली काम काम आउ काम रे बोर हे रही थांती। शीत दिन आसिले टिके फुर्ती निमंते घरु बाहर को बाहरी प्रकृतिर सौंदर्य को एंजॉय करथांती। बड़घागरार आउ एक मुख्य आकर्षण होउछि जलप्रपातर ठीक ऊपर को थिबा तार जल भंडार जार नील जल राशि रे थरुथुवा तरंग सांगकू सबुज बनानी उपरे सूर्यंकर सुनेली किरण सते जेमिति मन मोहुछि। ये होउछि बड़घागरार थिबा तार जल भंडार। तो ये थिला बड़घागरा को लेकिन मो द्वारा प्रस्तुत एक छोटिया वीडियो जो थे आपण मैंने दूर रे थिले मध्य आपण मानकू अति निकटरू देखाइबार प्रयास करिछि। मु एही वार्ता सहित मु क्षीरोद महांत एबे पय आपण मानक पाखरु विदाय नउछि। धन्यवाद। पुणी देखा हबो नेक्स्ट वीडियो रे।